हेलो दोस्तों, देवेश कार डिटेलिंग में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास है मारुति काइसे स्विफ्ट डिजायर। दोस्तों इस कार को हम करने वाले हैं फुल रिस्टोरेशन। दोस्तों इस कार में कुछ पैनल हम चेंज भी करेंगे और दोस्तों इस कार को अंडर बॉडी और आउटर बॉडी दोनों बॉडी को पेंट करेंगे। और दोस्तों इस कार पे बहुत जगहों पे डेंट है और ये कार एक बार रिपेयर हो चुका है जो कि सही तरीके से रिपेयर नहीं हुआ है। इस पे दोस्तों पेंट क्रैक है, बहुत जगह से बॉडी पिलर रिमूव हो रहा है और बहुत जगह पे पैनल में क्रैक्स है, रस्टिंग है। तो आइए हम आपको कार का एक लुक दिखाते हैं। और दोस्तों जैसा कि अभी आप देख रहे हैं दोस्तों, हम कार के पास आपको लेकर चल रहे हैं। जैसा कि इस पे देख रहे हैं दोस्तों, ये बोनट पे इसके दोस्तों पूरा बॉडी पिलर भरा हुआ है और ये क्रैक हो चुका है, ये पूरी तरह से रिमूव हो रहा है। दोस्तों ये बहुत अच्छी क्वालिटी पेंट का नहीं है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। दोस्तों बॉडी को अगर सही से मजाई नहीं करेंगे और उसके ऊपर बॉडी पिलर अप्लाई करेंगे तो इस तरह से क्रैकिंग आ सकते हैं। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं दोस्तों, इसका फेंडर भी पूरे डैमेज है। इसी तरह से दोस्तों इसके सारे पैनल पे ऐसा ऐसा बना हुआ है, जैसे कि ये देख रहे हैं दोस्तों। इस कार को कैसे रिपेयर किया जाएगा इसका फुल वीडियो हम बना रहे हैं। आप वीडियो में दोस्तों बने रहिएगा और देखिएगा इसका फाइनल का वर्क स्टार्ट करते हैं।